الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله والله متم نوره صدق اللہ العظیم. ایک شاعر نے کہا ہے کہ کبھی کچھ درد رہتا ہے, کبھی کچھ سوز رہتا ہے, ہمارے دل پہ صدمہ ایک نہ ایک ہر روز رہتا ہے. اس ملک میں, اس دیش میں آزادی کے پہلے, انگریز کے قابض ہو جانے کے بعد مسلمانوں پر آئے دن کوئی نہ کوئی مصیبت پریشانی رہی. انگریزوں نے مسلمانوں کو, خاص کر کے علماء کو, بہت تکلیف دی, بہت ہزاروں ہزار علماء کو قتل کیا, اور جیسے بھی ہو مسلمانوں اور علماء کی قربانی سے اور ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ دینے سے یہ ملک آزاد ہوا. آزاد ہونے کے بعد یہاں کا ایک دستور بنا, نظام بنا, قانون بنا, سیکولرزم, جمہوریت کا قانون, گنتانترک راج. لیکن اس کے بعد سے ہی چونکہ ہمارے ملک کے اندر بڑی آبادی ہمارے غیر مسلم بھائیوں کی ہے اور ان میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے اور مٹانے کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, کوئی نہ کوئی آفت, کوئی نہ کوئی پریشانی مسلمانوں پر آزادی ملنے کے بعد بھی آتی رہی. جمعہ کا بیان ہے, اتنا وقت نہیں کہ تفصیل کیا جائے. ادھر چند سالوں میں مسلمانوں کی یہ پریشانی اور بڑھ گئی. بابری مسجد کا فیصلہ آتے آتے ایک دو سال پہلے جو فیصلہ آیا وہ ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں. آسام کے لیے آئی ایم ڈی ٹی کا جو مسئلہ تھا وہ سب کے سامنے ہے. 2019 کے غالباً 5 اگست کو کشمیر کے بارے میں جو قانون, پرانا قانون ختم کر کے نیا قانون بنایا, وہ بھی مسلمانوں ہی کے لیے ایک طرح سے اگر دیکھا جائے تو بڑی پریشانی. اس کے بعد پھر این آر سی کا مسئلہ آیا. این آر سی کا مسئلہ ختم نہیں ہوا تھا کہ کا مسئلہ آیا. رونا روتے ہی رہتے ہیں مسلمان, پریشانی سے نکل نہیں پاتے ہیں کہ ایک کے بعد دوسری پریشانی سر پر سوار ہو جاتی ہے. ہم لوگ اس وقت آسام کے لوگ ویسے بھی الیکشن کو لے کر پریشان بھی ہے, سب لوگ دعائیں بھی کر رہے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہیں اپنے طور پہ کہ اللہ خاص طور پہ خیر کا فیصلہ فرمائے. اس کوشش کے بیچ میں اور اس پریشانی کے بیچ میں گزشتہ کل ہمارے ملک کا جو ایک ٹی وی چینل ہے آج تک, اس پر ایک خبر آئی. آپ لوگوں نے بھی سوشل میڈیا میں, واٹس ایپ, فیس بک وغیرہ میں دیکھا ہوگا کہ بی جے پی کا ایک مسلم لیڈر یو پی کا, وسیم رضوی, جو حقیقت میں شیعہ ہے اور اس سے پہلے بھی انہوں نے اسلام مذہب کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, بابری مسجد وغیرہ کے خلاف ایسا بیان دیا جو
जो शिया लोगों ने ही उसको रद्द किया, उसको नहीं माना और उसको बुरा भला कहा, उनकी कम्युनिटी के लोगों ने। तो वो हमेशा टीवी के सुर्खी में, हेडलाइन में, पेपर के सुर्खी में रहना चाहता है। अब एक नया उन्होंने कितना कल शुरू किया, गालिबन इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी और शायद सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी उन्होंने एक पिटिशन दाखिल किया, एक अर्जी दाखिल किया कि पुराने करीम के अंदर 26 आयतें ऐसी है जिनको कुरान से निकाल देना चाहिए। नाम वसीम रिजवी, कोई भी सुनेगा मुसलमान है ये। और एक मुसलमान जब कुरान के बारे में ऐसा बोल रहा है तो जरूर कुछ ना कुछ हकीकत है, लोग तो यही सोचेंगे। उन्होंने डिटेल से, तफसील से इंटरव्यू दिया और बताया आज तक को कि कुरान में ये आयत अल्लाह ने नाजिल नहीं किया था, नौज बिल्ला। उनके कहने के मुताबिक हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हुम ने अपने खिलाफत के जमाने में मुसलमानों के अंदर जिहाद का, जंग का, लड़ने का, वार का जज्बा पैदा करने के लिए और कत्लो कताल के जरिया, जिहाद के जरिया पूरी दुनिया पर हुकूमत करने के लिए इन तीनों खुलफा ने, इन तीनों खलीफा ने कुरान के अंदर ये 26 आयतें अपनी तरफ से बढ़ाया। ये उनका कहना है। वो कहते हैं कि कुरान तो हिदायत की, रहमत की किताब है, इसमें लड़ाई की बात, किताल की, जिहाद की बात बिल्कुल अल्लाह की तरफ से नहीं है, बल्कि ये सब के सब बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद लोगों ने अपनी तरफ से बढ़ाया है। उसके बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को बुरा भला कहना, हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुरा भला कहना, ये तो खैर एक अलग मसला है, अलग बात है, ये तो पुरानी बात है। मेरे नौजवान साथियों, भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, कुरान अल्लाह की किताब है और कुरान की हिफाजत का वादा अल्लाह ने खुद से लिया है। एक एक हर्फ, एक एक नुक्ता, जबर जेर पेश आज से 1400 साल पहले अल्लाह ने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान को जैसे नाजिल किया था, 100% आज तक वो कुरान ऐसा ही है। किसी खलीफा ने, किसी सहाबी ने, किसी वली ने, किसी आलिम ने कुरान के अंदर जर्रा बराबर कोई कमी बेसी नहीं किया। आज से पहले गालिबन 2012 में कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर एक गैर मुस्लिम ने भी इस तरह से कुरान के बारे में पिटीशन दाखिल किया था और जहां तक मुझे याद आता है कि कुरान के अंदर 24 आयतों के बारे में उन्होंने कहा था कि इन आयतों को कुरान से नौज बिल्ला निकाल दिया जाए। तो खैर वो जमाना था और या उससे भी पहले का वाकया हो, तारीख मुझे अच्छी तरह याद नहीं। उस वक्त हमारे देश के जो हालात थे आज के मुकाबले में हम सब जानते हैं कुछ अच्छे थे। कोर्ट ने उनके पिटिशन पे या उनके अर्जी पर कोई समाप्त नहीं करवाया और उसको कैंसिल और उसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन इस वक्त मुल्क जो लोग चला रहे हैं वो क्या चाहते हैं हम और आप अच्छी तरह जानते हैं। और एक नाम के वास्ते एक मुसलमान की तरफ से ये पिटिशन, जैसे तलाके सलासा का मसला आया तो बहुत सारे मुसलमान औरतों को या गैर मुस्लिम औरतों को बुर्का पहनाकर और तलाके सलासा के मसले के लिए पूरे हिंदुस्तान के माहौल को हमवार करने की उन लोगों ने कोशिश की। अब ये हमला और ये अटैक किसी एक मसले पर नहीं, बल्कि जिस कुरान के लिए हम जीते हैं, मरते हैं,
जिस कुरान के साथ ताल्लुक रखकर ही हम सारे मुसलमान जिंदा रहना चाहते हैं। कोई पापी से महापापी मुसलमान भी अगर उसको ये कहा जाए कि ये कुरान है, नौज बिल्ला, तुम इसको फाड़ दो और इसको गंदी जगह में डाल दो, या तुम उसके ऊपर अपना जूता रखो, एक मुसलमान के दिल में हो सकता है ईमान की कमी हो, लेकिन पापी से महापापी मुसलमान भी कुरान के साथ गुस्ताखी को बर्दाश्त नहीं करेगा। ये दिन अल्लाह करे कि जिस दिन, अल्लाह से दुआ कीजिए कि इस मुकदमे पर कोई समाअत ना हो, इसको रिजेक्ट कर दिया जाए, और खुदा न खास्ता ऐसा मुकदमा अगर आगे बढ़ता है और दो फरीक को तैयार करके एडवोकेट उस पर बहस करता है, और अल्लाह न करे अगर सुप्रीम कोर्ट से वसीम रिजवी की बात को सही मानकर और कुरान से 26 आयतों को निकालने का फैसला और जजमेंट होता है, तो हम और आप आज से ये दुआ कीजिए, ऐ अल्लाह वो दिन आने से पहले हम लोगों को जमीन में धसा दीजिएगा, हमको जमीन पे जिंदा मत रखिएगा कि वो दिन देखना पड़े। मेरे नौजवान साथियों, जज्बात में आने की जरूरत पड़ जाती है। याद रखिए, ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ इसलिए हो रहा है कि हम मुसलमानों ने अपने आप को कुरान से दूर कर दिया। हमने और आपने कुरान को ज्यादा से ज्यादा अपने माँ बाप, दादा दादी के मरने पर दो चार उलमा को बुलाकर, हाफिज को बुलाकर कुरान को खत्म करने की किताब बना ली। कुरान तिलावत करने का हमारा रूटीन नहीं, डेली कुरान पढ़ने का हमारे घरों के अंदर मामूल नहीं। कुरान अगर पढ़ते भी है तो उसको समझने के बारे में सोचते तक नहीं कि कुरान समझने की भी किताब है। कुरान को समझा जाए, समझ कर पढ़ा जाए, और याद रखिए कि अगर कुरान के खिलाफ ये फैसला आता है तो अल्लाह के यहाँ सिर्फ आलिम की पकड़ नहीं होगी, सिर्फ मौलाना इमाम साहब की पकड़ नहीं होगी, सिर्फ हाजी की पकड़ नहीं होगी, हम तमाम के तमाम मुसलमानों से अल्लाह सवाल करेगा कि तुमने हमारी किताब के लिए क्या कोशिश की, तुमने हमारी किताब के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगा, तुमने इसके लिए क्या कोशिश की थी, हमारी किताब को शुद्ध और 100% सही साबित करने के लिए तुमने क्या किया था। इसलिए मेरे मुसलमान भाइयों, हो सकता है कि यहाँ हमारी तादाद 100 हो, 100 से भी कम हो, लेकिन बहरहाल अल्लाह तक किसकी दुआ सुनता है। अपनी दुआओं में ये दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला ऐसा दिन आने ना दे, और अगर खुदा न खास्ता ऐसा दिन आने वाला हो तो अल्लाह ताला उससे पहले हम लोगों को इस दुनिया से उठा ले। नंबर एक। नंबर दो, ये सारी बातें इसलिए आती है कि हम और आप कुरान से दूर हो गए। अल्लाह के वास्ते अपने सीने से कुरान को लगाइए, कुरान की तिलावत का माहौल पैदा कीजिए, कुरान पढ़ने का अपने घरों के अंदर निजाम पैदा कीजिए, जैसे हम अपने बच्चे को ट्यूशन पढ़वाते हैं, स्कूल और कॉलेज का पूरा कोर्स हम उसको पढ़वाते हैं, ऐसे ही किसी आलिम को रखकर, या माशाल्लाह मकतब में सिस्टम है, मकतब भेजकर कुरान की तिलावत का भी माहौल बनाइए, और उसके साथ साथ आसामी जबान में कुरान का ट्रांसलेशन हो चुका है, बंगला जबान में कुरान का ट्रांसलेशन है, इंग्लिश में, हिंदी में, उर्दू में, सब जबान में पराय 1800 लैंग्वेज में कुरान का ट्रांसलेशन हो चुका है। डेली कम से कम 5 मिनट आप अगर इस किताब के लिए टाइम नहीं निकाल सकते हैं तो हमारी और आपकी जिंदगी किस काम के लिए? क्या खाना पीना सोना इसी काम के लिए अल्लाह ने हमको और आपको भेजा? अल्लाह के दीन पे दुश्मन हमला करता रहे, कुरान के खिलाफ हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेटिशन दाखिल होता रहे, और हम है कि अपने कारोबार से फुर्सत नहीं, हम है कि अपने बीवी बच्चों से फुर्सत नहीं, हम है कि इलेक्शन के काम करने से फुर्सत नहीं। मैं मस्जिद में बैठ कर, आप ये मत समझिएगा कि ये किसी आलिम की जबान, तमाम मुसलमानों की ये जबान होनी चाहिए कि हम अपनी जान तो दे सकते हैं लेकिन कुरान के खिलाफ कोई भी बात हम और आप नहीं सुन सकते, और कुरान के सिलसिले में कोई भी गलत फैसला हम और आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं।
अपनी दुआओं में भी इसको दुआ किया कीजिए कि अल्लाह ताला इस तरह का माहौल पैदा ना करे और इस तरह की बातें आगे ना बढ़ने दे। अगर उन्होंने पेटिशन दाखिल कर दिया है, कोर्ट वाले उसको वहीं रिजेक्ट कर दे और इसकी समाप्त भी ना हो और जज के लिए एक पैनल भी बनाना ना पड़े और उसके लिए वकीलों की और एडवोकेट का बहसो मुबाहसा भी कराने की जरूरत ना पड़े, उसको वहीं रिजेक्ट कर दिया जाए। हम और आप दुआएं भी करें और अल्लाह के वास्ते कुरान के साथ अपने रिश्ते को मजबूत भी करें। आप हजरात गोपाल नगर के हैं, पूरे आसाम में सबकी निगाह आप लोगों की तरफ है। अगर हमारे घरों के अंदर कुरान समझने का माहौल नहीं पैदा होगा तो कहां होगा आसाम में और कहां होगा? ऐसा अच्छा माहौल आसाम में और कहां मिल सकता है? लिहाजा हर आदमी अल्लाह के वास्ते ज्यादा नहीं, कम से कम 5 मिनट एक पेज रोजाना कुरान पढ़िए। वो जो 26 आयतें हैं या इससे पहले 24 आयतें, उन आयतों का क्या सही मतलब है, क्या सही माने हैं, उसका बाज़ाब्ता उलमा ने जवाब भी दिया, किताब भी लिख दिया है। उस किताब को पढ़ के खुदा न खास्ता अगर कोई शक शुबा दिल में पैदा हो जाता है तो अपने शक शुबा को, संदेह को भी दूर करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।